हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं आपका दोस्त राहुल स्वागत करता हूं आपको अपने यूट्यूब चैनल राहुल इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट में। आज मैं दोस्तों आपको इस एलजी की मशीन की मोटर डालने के बारे में बताऊंगा। जो हमारी ड्रेन की मोटर होती है उसके बारे में बताऊंगा। पहले मैंने आपको अपनी वीडियो में इसकी सील डालने के बारे में बताया था। आज मैं इसको मोटर डाल के दिखाऊँगा आप इसको इसकी मशीन में। हमने मशीन को नीचे लिटा लिया है। अब हम इसकी मोटर निकालेंगे। ये देखिए, पहले आप इसकी जो ये पत्ती होती है ये इसके साथ ये जो ढक्कन के साथ अटैच होती है, ये पहले ढक्कन को खोल के इसको निकाल लीजिए। ये दोनों अलग होंगे तभी हमारी मोटर यहाँ से निकल जाएगी। इसको भी आप यहाँ से निकाल लीजिए कनेक्टर को। और यहाँ पर इसके जो लेग हैं, इसके पीछे की तरफ 4 लॉक टाइप होते हैं, ये भी आपको निकालने पड़ेंगे। ये मैंने पहले ही अंदर की तरफ थोड़े थोड़े कर दिए हैं भी, ताकि मैं आपको दिखा सकूँ। ये देखिए, हम इसको यहाँ से दबाएँगे और ये अंदर चले जाएँगे। ये देखिए, ये देखिए। अब हम अपनी मोटर ये बाहर निकाल लेंगे यहाँ से। ये देखिए, अब ये हमारी थोड़ा सा आगे करके मोटर निकल जाएगी बाहर। ये देखिए, हम अपनी मोटर यहाँ से बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए, ये हमारी मोटर बाहर निकल चुकी है। ये देखिए, ये देखिए, ये हमारी मोटर बाहर आ चुकी है। अब हम इसकी जो तारें हैं उसको किसी कटर या प्लास की सहायता से काट लेंगे। ये देखिए, अभी हमारी जो मोटर है बाहर निकल चुकी है अच्छी तरह। ये देखिए। अब दोस्तों हम इस मोटर को चेंज कर लेंगे और हम इसको खोल लेते हैं पहले। ये देखिए दोस्तों, ये हमारी पुरानी मोटर है जो इस मशीन से निकली है, और अब ये नई मोटर है जो हम इसके अंदर डालेंगे। ये देखिए, ये एलजी कंपनी की मोटर है। ये देखिए, और ये भी एलजी की ही कंपनी की मोटर है। अब हम इसको खोल लेते हैं दोस्तों। इसको भी ये 3 लैग पहले हमें खोलने होंगे दोस्तों। ये देखिए, 3 लैग है इसके। ये और एक लैग इधर है दोस्तों। ये 3 नट खोल के हम इसको अलग कर लेते हैं मोटर को। हम इसके नट खोल लेते हैं दोस्तों। ये देखिए, इसी तरह हम दोस्तों इसका भी नट खोल लेंगे दूसरे लैग का। ये देखिए, इसी तरह हम तीसरा लैग का भी खोल लेंगे। अब ये हमारे तीनों नट खुल चुके हैं दोस्तों। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, हमने इसके तीनों नट खोल लिए हैं। ये देखिए, अब ये बिल्कुल अलग हो चुकी है अलग से। ये देखिए, ये मोटर दोस्तों जैसी है ऐसी ही इस मशीन में हमें ये नई मोटर भी डालनी पड़ेगी। कोई और मॉडल इस कंपनी में नहीं डलेगा सिवाय एलजी के। ये दोस्तों हमारे लेग होते हैं, इसी के ऊपर मशीन चलती है हमारी। और हमारे इसमें एक सील भी डलती है जिसके बारे में मैंने आपको अपनी वीडियो में बताया हुआ है पहले। अब दोस्तों हम इसकी पहले पुली निकालेंगे, तभी हमारी ये जो ब्रेक प्लेट है ये निकलेगी। पहले हमें पुली निकालनी होगी दोस्तों। तो पहले मैं आपको बता देता हूँ हमें किस तरह ये निकालनी चाहिए दोस्तों। पहले हमें गोटी के ने इससे सहायता से हमें ये 10 नंबर के नट लगा हुआ है, इसको खोल लेना है। उसके बाद दोस्तों हमें, अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको किस तरह खोलना है। पहले हमें दोस्तों इसका 10 नंबर का जो गोटी का नट होता है ये खोल लेना है। ये देखिए, ये दोस्तों हम अब 10 नंबर से के गोटी से इसका नट खोल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने इसका नट खोल लिया है। ये 10 नंबर का नट होता है दोस्तों इसमें। अब हम दोस्तों इसकी जो गोटी है हमारी, हमें इसके पीछे लगानी है। जो हमारे ये आपने इसके रूटर के अंदर देखिए दांत से बने हुए हैं, इसके लॉक से बने हुए हैं। इसके अंदर हमें ऐसे गोटी फंसा लेनी है। ये देखिए, हम इसको ऐसे रख लेंगे।
और इसको आराम आराम से घुमाएंगे। ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। अब इसको हम आराम आराम से घुमाते घुमाते अपनी तरफ खींचेंगे। ये देखिए दोस्तों, आराम आराम से खींचते हुए हमारी ये पुली बाहर आ जाएगी। ये देखिए दोस्तों, ये पुली बाहर आ चुकी है और हमें बिल्कुल भी इस पर कोई हथौड़ी वगैरह का या कुछ भी हमें इस पर जोर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। इसी तरीके से आप इसको पुली को निकाल सकते हो दोस्तों, और बिल्कुल आसानी से। अब हम इसकी ब्रेक प्लेट खोलेंगे दोस्तों। ये देखिए इसके 3 नट होते हैं, ये। और अब हम ये तीनों नट खोल लेंगे। ये देखिए दोस्तों, मैं इसके ब्रेक वायर के नट खोल रहा हूँ। अब ये हमारी प्लेट खुल चुकी है दोस्तों। ये देखिए, अब ये हमारी मोटर बिल्कुल अलग हो चुकी है। ये देखिए, ये मोटर वैसे जल चुकी है, ये पानी लगने की वजह से ही जलती है ज़्यादातर मोटरें। ये देखिए, ये बिल्कुल काली हो चुकी है अंदर से। अब हम इसके जगह दूसरी मोटर लगाते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारे पास ये LG की मोटर है। अब हम इसके अंदर ही इसको फिट करेंगे। ये देखिए दोस्तों, आपको एक बात का ध्यान रखना होगा। जो ये ब्रेक वायर की प्लेट होती है, इसका जो स्प्रिंग ये कट है इसका खींचने की तरफ, ये हमेशा वायर की तरफ ही रखें, ताकि आपको ब्रेक के ढक्कन लगाते टाइम दिक्कत ना हो। दोस्तों जैसे हमने मोटर खोली थी वैसे ही हमें इसको फिट करना है। जैसे हमने दोस्तों पहले लैग खोले थे, अब इस मोटर में फिट करते टाइम लैग सबसे बाद में लगेंगे दोस्तों। इस ये मैं आपको फिट करके दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, पहले हमें इसमें ब्रेक वायर कसनी है। अब इसके तीनों नट लगा लेंगे। ये देखिए, इसके तीनों नट हमें टाइट कसने हैं। हमारी ये प्लेट लग चुकी है। ये देखिए, अब हम इसके अंदर पुली लगाएंगे। जो इसकी पुली है जिसके ऊपर हमारा ड्रम फिट होता है, ये हमारी पुली होती है दोस्तों। ये देखिए, ये हमारी पुली है। अब हम इसको फिट करेंगे दोस्तों। हमें जो हमारा ये मोटर का कट होता है, ये कट दिख रहा होगा आपको शाफ्ट पर। इस कट के सामने जो इसका 10 नंबर का नट लगेगा नीचे, उसी साइड हमने इसको अंदर डालना है। ये देखिए, इस तरह से। और इसे हम फिर आराम से थोड़ा चोट के सहायता से इसको अंदर कर देंगे। इसको हम थोड़ा सा चोट मार देंगे थोड़ी की सहायता से। ये देखिए, इस तरह। और हम इसको नट कस देंगे एक बारी। और ये नट हमें टाइट कसना है। अब इस नट को अच्छी तरह टाइट कर देंगे। और इस नट को भी ज़रूर टाइट करें दोस्तों, कई बार ये नट लूज हो जाता है। ये देखिए, अब ये नट हमारा बिल्कुल टाइट हो चुका है। अब हम इसे एक बार घुमाकर चेक कर लेते हैं कि हमारी ये पुली टच तो नहीं हो रही ब्रेक वायर के साथ या फिर ब्रेक प्लेट के साथ। ये देखिए, ये बिल्कुल सही चल रही है। अब हम इसके लैग फिट कर लेंगे। ये लैग हैं हमारे, अब हम इसको फिट कर लेंगे। ये हमारे नट हैं, अब हम इसको लैग के अंदर कस लेंगे। ये देखिए,
ये भी हमें दोस्तों टाइट कसने हैं। अब हम इसका दूसरा लेग फिट कर लेंगे। तो हम इसका दूसरा लेग फिट कर लेते हैं। और अब हम इसका तीसरा लेग फिट कर लेंगे। अभी हमारी दोस्तों मोटर बिल्कुल फिट हो चुकी है अच्छे तरीके से। ये देखिए दोस्तों, ये हमारी मोटर अच्छी तरह फिट हो चुकी है बिल्कुल। अब इसको आपको मशीन में फिट करके दिखाता हूँ। तो चलिए दोस्तों, हम अपनी मशीन की तरफ चलते हैं। दोस्तों अब मैं इसके अंदर आपको मोटर फिट करके दिखाता हूँ मशीन में। ये देखिए दोस्तों, ये दोस्तों हमने मोटर ले ली है। ये देखिए दोस्तों, मैं इसको फिट कर रहा हूँ। दोस्तों मैंने इसके अंदर मोटर फिट कर दिया। ये देखिए, ये बिल्कुल अच्छी तरह फिट हो चुकी है। मैं आपको इसके अंदर ड्रम फिट करके दिखाता हूँ। तो इसका ड्रम है, यही ड्रम अब इस मशीन में डालेंगे यहाँ पर। ये देखिए, यहाँ पर अब हम इसको डालेंगे। तो मैं आपको डाल के दिखाता हूँ। तो दोस्तों हम अब इसको फिट कर लेंगे। तो हमारा दोस्तों ये ड्रम फिट हो चुका है। ये देखिए, तो हमने इसके अंदर ड्रम फिट कर दिया है। ये देखिए, ये बिल्कुल अच्छी तरह फिट हो चुका है। और अब मैं आपको इसकी सापट है जो नीचे है वो पुली में फिट हुई है, वो दिखाता हूँ मैं आपको। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा ये नट है जो, अब हम इसके अंदर नट लगा लेंगे। ये अपनी पुली का नट लगा लेंगे हम दोस्तों। और इसे गोटी की सहायता से कस लेंगे। अब ये हमारा बिल्कुल टाइट हो चुका है। देखिए, सापट दिखा देता हूँ दोस्तों मैं आपको, इसकी सील के अंदर आई हुई है। ये देखिए दोस्तों, मैं अब मोटर की वायरिंग के बारे में बता देता हूँ आपको। जो हमारी ये मोटर की वाइट लीड होती है, ये देखिए, ये वाइट लीड होती है हमारी। और ये एक ब्लैक और येलो है, और एक हमारी ग्रे रंग की होती है। ये हमारी होती है स्टार्ट की, ये हमारी मेन, और ये हमारी रनिंग। और कैपेसिटर में भी यही वायर हमारी होती है, ब्लैक और येलो।
ये देखिए कैपेसिटर है हमारा 6 MFD और 10 MFD का, और इसमें एक ग्रे रंग की है, ब्लैक है, और हमारी ये जो वाइट मेन है ये हमारी इस तार में जुड़ती है मोटर की। और अब मैं आपको इसको जोड़ के और इसको चला के दिखाता हूँ। मैंने इसका कनेक्शन कर लिया है दोस्तों, ये देखिए मैंने कनेक्शन करके इनके ऊपर टेप लगा दिया है और मैंने ये बॉडी के अंदर कैपेसिटर को फिट कर दिया है। तो अब दोस्तों मैं इसको चला के देखता हूँ। इसकी दोस्तों मैंने ब्रेक वायर भी कनेक्ट कर दिया है हमारे जो ढक्कन होता है ऊपर ड्रेन के, इस ढक्कन के साथ। ये देखिए इसके साथ मैंने इसकी ब्रेक वायर कनेक्ट कर दिया है। अब मैं इसे आपको चला के दिखाता हूँ। दोस्तों मैं इसे मेन में कनेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए हमारे मेन का बोर्ड है। अब मैं इसे लगा लेता हूँ। ये हमने इसके अंदर कनेक्ट कर लिया अपनी मेन के अंदर 220 के अंदर। टाइमर से चला के देखते हैं। और ये हमारी वॉशिंग मशीन चल चुकी है, हमारा ड्रायर चल चुका है। ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए अब आपको ये घूमता हुआ दिखाई दे रहा होगा। मैं आपको फिर दिखा देता हूँ एक बार। ये देखिए ये हमारा ट्रेन चल चुका है। ये देखिए ये हमारा ड्रायर अच्छी तरह चल चुका है दोस्तों। ये देखिए अब मैं इसको आपको बंद करके दिखाता हूँ। ये देखिए